वेलकम बैक टू आवर चैनल फूडीज़ डेयर। सो हम लोग आज आए हैं फिर से एक तड़ाके भड़ाके डेयर के साथ। जैसा कि आप लोगों ने इससे पहले देख ही लिया है, मोमोज़ चैलेंज हमारा हो चुका है, तो ये मोमोज़ चैलेंज पार्ट 2 आ रहा है आपके बीच। तो ये डेयर इतना ख़तरनाक होने वाला है क्योंकि इन लोगों ने पिछले बार मेरा जो मजाक उड़ाया था ना भाई साहब, मैं क्या बताऊँ। तो अभी हम लोग सेम इन लोगों को पनिशमेंट देंगे अभी, क्योंकि मैं तो कॉन्फिडेंट हूँ कि इन लोग हारने वाले हैं, क्योंकि मैं इन लोगों के लिए बहुत ख़तरनाक चैलेंज लाई हूँ। तो इन लोगों को 1 मिनट में 20 मोमोज़ फिनिश करने हैं। तो मुझे तो नहीं लगता है कि इन लोग 20 मोमोज़ ख़त्म कर पाएंगे। कर ले जाएंगे। ओवर कॉन्फिडेंस आप लोग देख सकते हैं। साला ऋतिक को हरा देगा। हाँ, तो ईशा और वली को हरा दूंगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि दोनों में से कौन हारता है, और अगर दोनों ही हारते तो मैं करने वाली हूँ मेकअप ऋतिक और वली का, जैसा कि आप लोग अभी आगे वीडियो में देखेंगे। क्योंकि नहीं हारेगा मैं, 1 मिनट में खा लेगा। हम लोग अपना टाइमर स्टार्ट करने वाले हैं। मैं स्पून से भी नहीं खाएगा। आप लोगों को मैं बता दूं, आप लोगों को 1 मिनट में 20 मोमोज़ खाने हैं। अरे खा लेंगे, खा लेंगे बिल्कुल। पक्का। स्टार्ट किया जाए। बिल्कुल बिल्कुल। 3, 2, 1 स्टार्ट। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, इन लोग खाने में जुट गए, सब दोनों के दोनों हमारे पेटू यहाँ पे, जो लोग हमेशा डेयर में जीतते हैं। तो फिर अभी हम देखते हैं कि इन लोग क्या करते हैं। इन लोग 1 मिनट में ख़त्म कर पाते हैं कि नहीं, क्योंकि वैसे 17 सेकंड्स हो चुके हैं, उससे ज़्यादा ही अब 20 सेकंड्स हो चुके हैं। मुझे नहीं लगता कि इन लोग 20 क्या 10 भी ख़त्म कर पाएंगे। अभी हम देखते हैं क्या होने वाला है। तो आप देख सकते हैं कि हाँ, ऋतिक ने सारे मोमोज को हाथ में उठा लिया है। फटाफट खाइए। 36, 37, 38, 39, 40 सेकंड्स हो चुके हैं। फटाफट वली, देखते हैं यहाँ से कौन जीत के जाएगा, देखते हैं हम। और मुझे लगता है कि मुझे अपना टैलेंट इन लोगों के ऊपर आजमाना पड़ेगा, इन लोगों का मेकअप अच्छे से करना पड़ेगा। 54, 55, 56, 57, 58, 59 और ये 60। स्टॉप। अब रुक जाइए आप लोग। आप इन लोग का फेस देख सकते हैं। इन लोग का फेस बिल्कुल मंकी फेस बन चुका है। आप क्लोज से देख लीजिए ज़रा ऋतिक रस्तोगी जी का फेस एंड वली अंसफ जी का फेस। आप लोग कुछ कहना चाहेंगे? अरे इन लोगों ने इतना ज़्यादा खा लिया है कि इन लोगों का बोल भी इन लोग नहीं पा रहे हैं। ऋतिक, आप कुछ कहना चाहेंगे? थैंक यू सो मच, मोमोज बड़े टेस्टी थे। ये देखिए, और पिछली वाली अभी नहीं खाना है। पिछली वाली वीडियो से ज़्यादा ही खाया, आप लोग जाके देखिए वीडियो, उससे ज़्यादा ही खाया हम लोगों ने। आप लोगों को आई बटन में पिछले बार जो वो चैलेंज हुआ था उसकी वीडियो आपको मिल जाएगी, और इस वीडियो में आप लोग देख लीजिए कि इन लोग यहाँ पे 10-10 मोमोज़ नहीं ख़त्म कर पाए, और मैंने 22 शायद ख़त्म किया था। तो अभी मैं इन लोग का मेकअप करने वाली हूँ। 10 बोल के 20 मोमोज़ दे दिया। ये गलत हो गया हम लोगों के साथ। तो पिछले बार मेरे साथ गलत हुआ था ना, तो इस वजह से। आपने 50 बोला था। आपने बोला था 50 मोमोज खत्म करेंगे, हम लोगों ने नहीं बोला था ना। हम लोगों ने 20 खत्म किया, लेकिन नहीं खत्म हो पाया यार, सॉरी। अभी उसको खाइए मत, क्योंकि मुझे काउंट करके दिखाना है कि आप लोगों का। मैंने खाया 3, 3, 6, 3, 9 मेरे बचे हैं, और वली के 12 बचे हैं। वली के 12 मोमोज और ऋतिक के 9 मोमोज बचे, लेकिन जीता इनमें से कोई नहीं, क्योंकि 20 मोमोज खाने का चैलेंज था। तो अभी मैं इन लोगों का मेकअप करने वाली हूँ, और चलते हैं मेकअप के साइड कि देखते हैं इन लोग मेकअप करते हुए कैसे लगते हैं। और उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा डेयर है वो उससे भी खतरनाक है, क्योंकि डेयर तो दोनों ने दिया था ना। तो मेरा पहला डेयर ये है कि इन लोग का मैं मेकअप करूँगी, और दूसरा हमारा डेयर है कि इन लोग डांस करेंगे। तो दोनों, मुझे लग रहा है कि ईशा जी अपना बदला ले रही हैं, क्योंकि उनके साथ ये हो चुका है, इसीलिए वो बदला ले रही है। हाँ, तो श्योर यार, इनका जो मेकअप था हम लोगों ने बहुत ब्यूटीफुल किया था। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप लोग जाकर उसको जरूर देखिएगा और देखिए किसका मेकअप अच्छा था। अगर इस वीडियो पे आप 1000 लाइक का गोल कंप्लीट करते तो ऋतिक और वली इस
इस वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो में मेकअप ट्यूटोरियल देंगे। और यार देखिए हम लोग इतनी मेहनत करते हैं, क्या क्या करते हैं, लेकिन आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। प्लीज़ सपोर्ट करिए और ज़्यादा सपोर्ट करिए। तो चलते हैं फिर मेकअप करने के लिए। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। आर यू? सो हे गाइज, हम लोग अब स्टार्ट करने वाले हैं। पहले वली का मेकअप और कैमरा हैंडल इस समय ऋतिक कर रहे हैं, इसके बाद तो उन्हीं की बारी है। तो अभी हम देखते हैं कि हाँ कौन ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये आप कमेंट में बताइएगा कि मैंने दोनों में से किसका मेकअप ज़्यादा अच्छा किया है। सो फिर स्टार्ट करते हैं। ओके भाई भाई मजाक मत उड़ाना बस। आप लोग हंसना बिल्कुल नहीं, ठीक है? तारीफ करना भाई की सिर्फ, और कमेंट में तारीफ करते रहना। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। पूरा भंडार लेके आया हूँ ये क्या आप देख सकते हैं, मेकअप का पूरा भंडार लेके आए हूँ। इतना मेकअप ये करते हैं। पहले हम लोग इनके चेहरे पे फाउंडेशन लगाएंगे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा प्राइमर वगैरह की ज़रूरत नहीं है, फाउंडेशन से ही लोग चमक जाएंगे। आंखें बंद करिए। अब इसको अच्छे से मिक्स करूंगी ब्यूटी ब्लेंडर से। मैं इसे कंप्लीट लगा दूं। आप इधर देख सकते हैं कि बहुत बुरे हो जाएंगे आप तो दिखा कर दी। सो अब हम ब्यूटी ब्लेंडर यूज करने वाले हैं। कैसा लग रहा हूँ मैं? अरे बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। बहुत मस्त। मुझे पता है बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा मैं। तो क्या नाचो मैं? बहुत मस्त, अभी तक तो बहुत अच्छा लग रहा है। आप देख सकते हैं वली का फेस कितने गोरे गोरे से मस्त लग रहा एकदम। हूँ? सो अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं। आई नो सो आई नो ये नहीं है। सो आई नो अब देखते हैं कितना अच्छा मेकअप करेंगे। अब फाइनली हम आपके साथ बनाएंगे। ये हाइलाइट करेंगे मस्त एकदम। बहुत अच्छा लग रहा है। मुझसे यार देखा नहीं जा रहा बिल्कुल। अभी ऐसे ही ऋतिक भी लगने वाले हैं। खोलना नहीं, वरना खराब हो जाएगा। इतना बड़ी तरीके से कंचना बना देंगे भाई मंदिर का आंखें बंद करके खराब हो जाएगा मेकअप। ये साइड खोल दिया तो लग गया। ये वाली खोलो खोलो। अब फाइनली वो बड़ी वाली बिंदी लगा दूं। मीचू क्या कहता है? मीचू तुम्हार बड़ी पूरा माथा पूरा मुंह ये लग गई गंगूबाई वाली बिंदी। क्या लग रहा हूँ यार? कंचना लगे। कैसा लग रहा है? तो अब आप बताइए कि वली कैसे लग रहे हैं। मुझे तो नहीं पता मैं कैसा लग रहा हूँ। और अभी इनको इनकी फेस देखने की परमिशन नहीं है जब तक ऋतिक भी तैयार नहीं हो जाता। फिर इन लोगों का फेस मैं इन लोगों के सामने रिवील करूंगी कि इन लोग कैसे लग रहे हैं। आइए बच्चों का रिव्यू ले लेते हैं। जो बच्चे इनको देख रहे हैं वो रियल बताएंगे। बच्चा कैसे लग रहे हैं भैया? अच्छे लग रहे हैं ना? लड़की लग रहे हैं। एकदम लड़की लग रहे हैं। लड़की चंदालिकन लग रहे हैं। चंदालिकन क्या लग रहे हैं? चंदालिकन तो ये वो मंजुलिका। मंजुलिका अभी वीडियो बना देना हम। बना लेंगे, वैसे भी ट्रेन चल रहा है ना। हाँ। दी नीचे तुम्हें भी करना है मेकअप? अच्छे लग रहे हैं ना? लिपस्टिक लगी, आप पप्पी कर ले। सो अरे बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। फाइनली हम ये दुपट्टा ओढ़ाने वाले। रहने दो यार। ये भाई खोर बेइज्जती कर दी गई है यहाँ पे। मैं तो मुंह दिखाने लायक नहीं रहा यार। क्या था? चला अब मैं यहाँ से
ये बच्चे बहुत, मुझे पता नहीं मैं कैसे दिख रहा हूँ, लेकिन ये बच्चे बहुत हंस रहे हैं तो बहुत बहुत ही फनी दिख रहा है। अब फोटोज क्या लग रहा हूँ खींचेंगे गंगू भाई, तो रजिया भाई। रजिया बेगम। गाइज आप देख सकते हैं मली का मेकअप बिल्कुल नहीं देख सकते, बिल्कुल नहीं देख सकते आप नहीं मली देख का सकते। मेकअप कंप्लीट हो चुका है। सो इसके बाद हमारा जो मेकअप है वो ऋतिक जी के ऊपर होने वाला है। सो हम लोग बुलाना चाहते हैं ऋतिक रस्तोगी जी। हाँ जी दोस्तों, हे गाइज हमारे पास आ चुके हैं ऋतिक रस्तोगी जी अपना चेहरा लेकर। वली जैसा बिल्कुल नहीं बनना है यार मुझे, उससे भी अच्छा 500 रुपये दूंगा। पहले लाओ। सो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ मेकअप स्टार्ट कर दिया है। यार दोस्तों मैं भी आंखें नहीं खोलने वाला हूँ अपने, देखता हूँ कैसा भूत बनूंगा मैं आज। वली का फोटो आपको लास्ट में फोटोज मिल जाएंगी। बता दो मुझे कितना फाउंडेशन है, क्या मत देना। दे दिया। अब मुझे लगा मुझे क्या करना है दोस्तों, बचा मुझे आप लोग। आज मुझे वीडियो बना के छोड़ेगी लड़की, कोई तो रोक लो। ये भाई मैं क्या करूँ, आप लोगों को बॉटल लगाने जिसमें वीडियो बनाने में यार बेकार मैंने मुंह किया, मुझे चैलेंज करना, देखना बोल नहीं पा रहा हूं कैसे नहीं मैं सॉरी कर रहा हूं मैं। एक कोई बात नहीं, वली बालों के बाद आ लेते ऋतिका बनने जा रहा हूं मैं। क्या लगता है सर जी कितना चलूंगा बहुत, आप बोलेंगे मुझे पता है मेकअप आर्टिस्ट नहीं बोलता मेरे इसमें। आपको मैं तेज मारेंगे ये सलवार नहीं है। कौन कहे बहू मैंने काले की। आप लोग देख लो यहाँ पे ये मारा मेकअप हो रहा है, मैं कैसा लग रहा हूँ? अरे बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। ऋतिक इज वेरी हैप्पी। आई एम नॉट हैप्पी, आई एम वेरी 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 गरीब आदमी, ऊपर से अत्याचार हो रहे हैं मेरे ऊपर। ये क्या चीज़ लगाने जा रही हैं आप? ये हम आई शेडो आपके आईज, आंखें बंद करिए। मम्मी बचा लो। क्या हो रहा है मेरे साथ? इसको रिमूव करने में कितना टाइम लगता है मैडम? ये मैंने अभी नहीं बताऊंगी। ये कहीं परमानेंट वाला ना हो कि मुझे बताना पड़े मारने के लिए। मैं फोन कर दूंगा लोगों को। मैं जो लिपस्टिक यूज कर रही हूँ ये 24 आवर वाली लिपस्टिक है। फोन तो नहीं, ये नहीं होता, मैं नहीं लगाऊंगा फिर। 24 आवर तक आप लोगों की लिपस्टिक नहीं छूटेगी। ये अत्याचार बहुत ज़्यादा हो रहा है हमारे ऊपर, आप देख सकते हैं। हम आपको बोल सकते हैं ये लो देख लो आप, पुरुष बना दिया है मुझे। क्या होगा मेरा, कोई तो रोक लो। ये देखो आप यहाँ पे सस्ता मेकअप किया जा रहा है मेरे ऊपर। ये देखो आप सस्ता मेकअप आर्टिस्ट दोनों मेरे साथ लगे हुए हैं। हो गया? अभी नहीं, अभी और बाकी, यानी अभी और कुछ बचा आंखें हुआ है। बंद, मुंह खुला रखना है, मुंह बंद रखना है। मुंह भी बंद। क्या होगा रे बाबा मेरा? आंखें मत खोलना। सकता हूँ। I am looking so hot. You know? तो हो गया दुपट्टा makeup? लाया थे, दुपट्टा। तो मैं कैसी लग रही हूँ? और ये मेरा बुर्का भी आ गया है, नकाब। अरे मेरी मैया, मेरी वली बहन कहाँ है? Where is my बहन वली? हेलो गाइस, आई एम ऋतिका रस्तोगी। तो दोस्तों हम लोगों की इज्जत लुट चुकी है, तबाह हो चुकी है, बर्बाद हो चुकी है। मेरी बहन आई है, दिखा आ जाइए दोनों बहन लोग, आप साथ में रह जाइए। देख लो मेरी बहन, ये देखो यहाँ पे आइए। आप लोग बताइए किसका अच्छा लग रहा है ज़्यादा? आप लोग कमेंट में बताइए कौन अच्छी लग रही है, ऋतिका या बानो वली। वीडियो दूसरी बनाना हम लोग के साथ, तो मुझे कहना, मुझे ठीक है, कैसे पकड़े? ऐसे पकड़ो। चैनल मेरा है, तो मुझे कहना। ईशा जी जो का रिव्यू ले मस्त
तो जोक मारा रे ये हंस रहे हलकट हंस लीजिए बच्चे किसको वोट दे रहे हैं, कौन तो अच्छा लग रहा बच्चों आप लोगों को कौन सबसे अच्छा लग रहा है? है? मैं अच्छा लग रहा हूँ। ब्लैक ब्लैक। रितिका की बानों कौन अच्छा लग रहा है? रितिका रितिका अच्छी लग रही है इन लोगों को। यहाँ पे बच्चों को कमीशन में चॉकलेट खिलाई गई है। सही बात है। इज्जत तो लुट चुका है मेरा। आप अपना फेस दिखा दीजिए, दोनों लोग फेस से भाई घूंघट। पूरा इज्जत खुल गया हम लोग का। अंजलि का भाई पाउड वाला फेस कंप्लीट हो चुकी है। क्या बात है। पाउड भाई पाउड। कौन सा मेकअप है यार? बहुत देखा नहीं हूँ पर पता है। ओए भाई तुमसे अच्छा लग रहा हूँ कि कौन अच्छा लग रहा कौन अच्छा लग रहा है? दोनों ही अच्छे लग रहे हो। है? भाई मुझे लग रहा है तू ही अच्छा लग रहा है। दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग कंटेंट्स और डेयर्स लाते रहेंगे हम लोग आप लोगों के लिए। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए फूडीज़ डेयर, और लाइक करिए इस वीडियो को, दोस्तों के ज़्यादा शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए फूडीज़ डेयर देखते रहिए। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।